दोस्तों, दुनिया में बहुत से अनोखे जीव हैं जो अपनी खास वजहों की वजह से जाने जाते हैं, पर आज हम आपको दुनिया के सबसे खतरनाक पक्षियों के बारे में बताने वाले हैं। नंबर 1, जायंट पेट्रल। ये एक ऐसा पक्षी है जिसे पक्षी ना कहकर खूनी दरिंदे के नाम से जाना जाता है, क्योंकि समुद्री इलाकों के किनारे ये एकमात्र ऐसा पक्षी है जो पेंगुइन और उसके बच्चों को नोच नोच कर जिंदा ही खा जाता है। और अफसोस की बात तो यह है, पेंगुइन खुद की अपने बच्चों की जान बचा भी नहीं सकते, क्योंकि अक्सर झुंड में ही शिकार किया करते हैं। नंबर 2, पाइथोई। हमने तो अक्सर जहरीले सांपों के बारे में ही सुना होगा, पर ये एक ऐसा पक्षी है जिसे हाथ लगाने से ही आप मौत की नींद सो सकते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि इनके शरीर में खास किस्म का जहर पाया जाता है। आपको बता दें कि ये जहर इनके जिस्म में बचपन से नहीं होता, बल्कि ये जैसे जैसे बड़े होते हैं वैसे वैसे ही ये खास तरह के पौधे को खाते हैं, जिससे कि इनके शरीर में जहर बनने लगता है। नंबर 3, फैल्कॉन। हम अक्सर चीते को तेज रफ्तार की वजह से जानते हैं, पर ये एकमात्र ऐसा पक्षी है जो ब्लड की रफ्तार से शिकार करता है। हवा से भी तेज गति से उड़कर ये अपने शिकार को दबोच लेता है। इसकी पकड़ इतनी मजबूत होती है कि किसी भी शिकार का इसके चंगुल से बचना नामुमकिन हो जाता है। और सबसे खास बात, ये हवा में ही अपने शिकार को गर्दन तोड़ने का हुनर रखता है।